हेलो गाइस, वेलकम टू लाइव एग्जाम अपडेट। जो यूपी एएसआई का एग्जाम हुआ था, मैं एसआई के बारे में नहीं बता रहा हूँ, एएसआई जिसमें अलग अलग 3 पोस्ट थी, जिसमें 1329 टोटल पोस्ट थी, उसकी बात कर रहा हूँ। जिसका एग्जाम जो है 4 और 5 दिसंबर को हुआ था। उसका आंसर भी 17 को आ गया है। उसमें ऑब्जेक्शन कैसे करना है, ये सारी चीजें बताया गया है। और उसमें ऑब्जेक्शन का जो टाइम है दिया गया है, वो भी जो है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। उससे पहले मैं बता दूं, इसमें कुछ अलग क्राइटेरिया था कि मिनिमम क्वालिफाइंग टाइप का। और फिर एक और चीज इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, इसमें टाइपिंग मांगा गया था। इसमें टाइपिंग भी मांगा गया था। और सबसे बड़ी बात है, सबसे बहुत बड़ी बात है, जिसकी हिंदी में टाइपिंग होती है। मेरी खुद की इंग्लिश में टाइपिंग बहुत अच्छी है, लेकिन हिंदी में जीरो है। जिसकी हिंदी में टाइपिंग होती है उसकी इंग्लिश में नहीं होती है, जिसकी इंग्लिश में होती है उसकी हिंदी में नहीं होती। ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। और कुछ बच्चों ने अपना एडीसीए वगैरह लगा के फॉर्म फिल कर दिया था, तो उनको मैं बता दूं, उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया। उनका एग्जाम हुआ तो है, लेकिन उनका जब डीबी टेस्ट होगा तो उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा। ओनली ओ लेवल ही इसमें जो है, ट्रिपल सी वगैरह कुछ नहीं मान्य है, ओनली ओ लेवल ही मान्य है। अगर एक चीज और मान्य है, अगर आपके पास डिप्लोमा है, क्योंकि ओ लेवल भी एक डिप्लोमा है। और अगर आपके पास कंप्यूटर से या आईटी से डिप्लोमा है, डिप्लोमा के मतलब पॉलिटेक्निक है, तो उसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें 3 सेक्शन में वैकेंसी दी, जिसमें 327 पोस्ट, 644 पोस्ट, 358 पोस्ट। जिसमें एएसआई कॉन्फिडेंशियल का था, और एएसआई क्लर्क था, एएसआई अकाउंटेंट का था। तो इसमें तीनों में मांगा गया था। इसमें अलग अलग क्वालिफिकेशन थी, बैचलर डिग्री इसमें भी थी, सब में थी बैचलर डिग्री। और उसके साथ साथ टाइपिंग मांगा गया था। टाइपिंग में बहुत ही अलग चीज मांग लिया गया था, जिसमें हिंदी टाइपिंग मांग लिया गया था। यानी कि हिंदी टाइपिंग बहुत ही टफ होती है, जिसमें स्टेनोग्राफर टाइपिंग मांगा गया था। यानी कि स्टेनो की टाइपिंग अलग होती है, बहुत ही टफ होती है वो भी। और देखेंगे इसमें काफी जो है अलग था। तो वो बच्चे बता रहे हैं कि उनका कट ऑफ क्या है, कैसे वो उनका जो है हो सकता है। तो मैं बता दूं, इसमें जो कट ऑफ रहने वाला है उसमें बहुत ही कम रहने वाला है, क्योंकि 10 से 15 गुना बुलाया जाना है। क्योंकि अभी फिजिकल तो होना नहीं है, अभी फिजिकल भी है इसमें। पहले तो टाइपिंग टेस्ट होना है, फिर फिजिकल वगैरह जो भी है उसमें बाहर हो जाएंगे बच्चे। तो इसलिए 15 गुना ऑलमोस्ट बुलाना ही है। और इसमें कुछ एक अलग से रूल था, वो मैं बता दूं आप लोगों को। जिसमें देखेंगे आप, टाइपिंग का अलग अलग रूल था। इसके बाद एक चीज और थी इसमें, बताया गया था। इसमें 100 नंबर के 4 पार्ट थे, जिसमें 400 अंकों का टोटल होने वाला था। जिसमें 35% अंक और कुल 40% अंक प्राप्त करने, मतलब जो अंक प्राप्त नहीं जो करेंगे इतने मिनिमम, तो उन्हें बाहर कर दिया जाएगा। यानी कि क्वालिफाइंग मार्क्स इसमें जो है नहीं रहेगा, तो आपको बाहर कर दिया। हालांकि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होने वाला है, प्रीवियस ईयर का कट ऑफ पहले मैं बता दूं, इसके बाद आप लोगों को आगे का कट ऑफ बताऊंगा। प्रीवियस ईयर जो कट ऑफ था, इसके पहले जो वैकेंसी आई थी, उसमें प्रीवियस ईयर कट ऑफ में मेल का जो है 275 से 280। ये जनरल का देखेंगे आप 395 से 295 से लेके जो है 300 तक था। और इस बार भी वही करीब कट ऑफ होने वाला है। इसमें और भी देखेंगे, फीमेल का 260 से 265 था, पिछली बार का ये कट ऑफ है। और इस बार एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाला है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी मेल कैटेगरी का 330 प्लस बता रहे हैं, जिसमें 330 ये फाइनल कट ऑफ है। इसमें मुझे लगता है कि जब फर्स्ट राउंड होने होगा, मतलब कि आपका जो फिजिकल के लिए टोटल जब बुलाया जाएगा सेकंड राउंड के लिए, फर्स्ट राउंड तो हो चुका है, इसके बाद सेकंड राउंड होगा, फिर आपका थर्ड राउंड 3 राउंड में होना है, क्योंकि फिजिकल भी होना है और टाइपिंग टेस्ट भी होना है। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए जब सेकंड राउंड के लिए बुलाया जाएगा, तो ऑलमोस्ट 15 गुना बुलाया जाना है। तो उसमें काफी कम कट ऑफ होने वाला है। जिनके भी मेरे ख्याल से जिनके भी अगर 115 से 120 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, तो वो ऑलमोस्ट तैयारी कर, अपनी टाइपिंग की काफ़ी अच्छी तैयारी कर लें। और 80-90 के आसपास जिनका भी है, वो भी अपना जो है फिजिकल की तैयारी ज़रूर करें, और टाइपिंग टेस्ट वगैरह अपना जो है बढ़िया कर